अरे ये क्या, यूसुफ को तो मेरी फेवरेट लिपस्टिक मिल रही है। तो चलो मैं इसे अपनी प्लेट से बदल लेती हूँ। अरे यूसुफ भाई, चलो पेपर सीजर रॉक। मैं तो जीत गई। चलो अब मैं अपनी प्लेट खोलती हूँ। अरे वाह, इसमें तो मेरी फेवरेट लिपस्टिक है, लेकिन मैं शुरुआत कहाँ से करूँ? 1 2 3 1 2 3। अरे हाँ, चलो तो मैं इसको खाती हूँ। अरे वाह, ये कितनी मीठी है। मेरा तो मन ऐसा कर रहा है कि बस इसे खाती ही रहूं। हे भगवान, अब ये खत्म कब होंगी? मैं तो खाती खाती थक गई। अरे मैं इसको कब तक देखूंगा? चलो तो मैं भी अपनी प्लेट खोल लेता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको दूध पीना पसंद है या फिर शराब? अगर दूध तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो। हे भगवान, इसमें तो असली लिपस्टिक है। अब मुझे इसी को खाना होगा। दोस्तों, कोई कैसे लिपस्टिक को खा सकता